ब्रिज के नीचे हूँ। ब्रिज पे गया नहीं क्योंकि पानी का मज़ा नीचे ही है। देख सकते हैं इसो से पानी आ रहा है। देख सकते हैं कल कल करके पानी। झरना इतना मस्त। ये है झरना। तो इस वक्त मैं झरना के करीब में खड़ा हूँ। देख सकते हैं आप। शायद मेरी आवाज़ आपको नहीं आ रही होगी, जोर से बोलना पड़ रहा है। इतना खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का, बहुत ब्यूटीफुल, मज़ा आ गया।
ही मज़ा आया। अब यहाँ का हो गया है, अब हम लोग चलते हैं वापस, अब घर की ओर निकलेंगे। तो आदत थोड़ा गुस्सा है तो मुझे पीट रहा है। इसको भी नीचे जाने का मूड था मगर मैं नहीं ले गया, काफ़ी रिस्क हो सकता था। तो झरने में नहा के काफ़ी मज़ा आया। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। हमने काफ़ी एंजॉय किया इस घाघरी धाम में आकर के। मैंने आप लोग को सभी मंदिर का दर्शन भी करवाया और वाटरफॉल भी दिखलाया और एंजॉय भी किया। झरना में पहली बार आज मैं नहाया। तो इसी के साथ आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमें लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल अमरदीप माउंटेन ब्लॉगर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी इसी तरह के मज़ेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।